हाय फ्रेंड्स, मैं सजल वर्मा और मैं मैनाक चौधरी फ्रॉम सिविल सेंटर। और आज हम लोग जानेंगे अर्थक्वेक के बारे में। अर्थक्वेक के बारे में तो हम लोग जान चुके हैं पिछले 2 वीडियोस में। तो इस वीडियो में क्या है? तो ये भी तो जानना है कि अर्थक्वेक को मेजर कैसे करेंगे। ठीक है, देखते हैं। हाउ टू मेजर एन अर्थक्वेक। Commonly, there are two types of scales for measuring an earthquake, namely seismic magnitude scales and seismic intensity scales. मतलब स्केल से मेजर करते हैं हम लोग अर्थक्वेक को? हाँ, और स्केल 2 तरीके का होता है, एक मैग्नीट्यूड मेजर करता है और एक इंटेंसिटी मेजर करता है। अच्छा, मैग्नीट्यूड और इंटेंसिटी ये दोनों अलग अलग फैक्टर हैं? हाँ, अलग अलग हैं। और कैसे अलग हैं आगे देखेंगे हम। Seismic magnitude scales. Seismic magnitude scales measure the strength or size of an earthquake. The measurements are usually done using a seismograph which records seismic waves. सिस्मोग्राफ मतलब काइंड ऑफ ग्राफ जिसमें हम एक वेव लेंथ आता होगा, उसी को हम लोग अप डाउन एम्पलीट्यूड चेक करते हैं शायद। और हम लोग उससे अर्थक्वेक का मैग्नीट्यूड पता करते हैं। Common magnitude scales used are moment magnitude scale, which is represented by MW or M, and Richter scale, which is represented by ML. मतलब जो रेक्टर स्केल और मोमेंट मैग्नीट्यूड स्केल, तो ये दोनों स्केल जो हैं वो मैग्नीट्यूड मेजर करती हैं। हाँ, जैसे हम लोग न्यूज़पेपर में भी देखते हैं कि किसी अर्थक्वेक का MW 8 है, 9 है, 7 है, तो वो सब मैग्नीट्यूड स्केल में मेजर किया जाता है। ओके। Seismic intensity scales. Seismic intensity scales quantify an earthquake based on the effects of the earthquake on the surrounding environment and our lifestyle. इंटेंसिटी कैसे मेजर होता है? मतलब क्या ये तो हम लोग जो पहले मैग्नीट्यूड देखे वहाँ पे क्या था, ग्राफ से हम लोग उसका वेवलेंथ से जो भी फाइंड करते हैं वो डाटा फाइंड करते हैं। और इंटेंसिटी कैसे मेजर करेंगे? इंटेंसिटी डिपेंड करता है कितना वो हार्म कर रहा है, हमारे सराउंडिंग एनवायरनमेंट को कितना नुकसान पहुंचा रहा है, उस पर वो इंटेंसिटी डिपेंड करता है। मतलब ये स्केल मेजर की जाती है आफ्टर अर्थक्वेक कि कितना हमारा लॉस हो चुका है अर्थक्वेक से। हाँ बिल्कुल। और कॉमन एग्जांपल्स इंटेंसिटी स्केल्स का है ESI एनवायरमेंटल सिस्मिक इंटेंसिटी, EMS यूरोपियन मैक्रोसिस्मिक स्केल और मॉडिफाइड मर्सेली स्केल MM। ये सब स्केल्स में क्या मतलब, देखिए एनवायरमेंटल सिस्मिक इंटेंसिटी स्केल जो है और यूरोपियन मैक्रोसिस्मिक स्केल और मॉडिफाइड मर्सली स्केल्स, इन सब स्केल्स का अलग अलग कोड है जिसके आधार पे हम लोग डिसाइड करते हैं कि अर्थक्वेक का मैग्नीट्यूड क्या क्या है। सब अलग अलग जगह पे अलग अलग स्केल यूज़ किया जाता है और कभी कभी कंपैरिजन के लिए 2 स्केल एक साथ भी यूज़ करते हैं। ओके, तो इन लोगों का मतलब कहने का मतलब इन लोगों का एक अलग टेबल या ऐसा कुछ है जहाँ से हमें पता चलता है कि ये जो है मतलब जो इंटेंसिटी अर्थक्वेक की रही वो कितनी है, मतलब वो कितना डिजास्टर करके गया है। अच्छा, तो आज हम लोगों ने स्केल के बारे में जाना। ठीक है, तो आगे ऐसे ही हमारे चैनल को देखते रहिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और जो लोग चाहते हैं कि अर्थक्वेक और सिस्मिक के बारे में और जानना, तो हम लोग उन लोग के लिए वीडियो बनाएंगे। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। थैंक यू।